रोस्टन उधर देख रहा है वो उसको आ तो आ गुद्दे में डाल आ आ आ आ आ कर ये पकड़ा अब उसे वो आएगा मजा उसका ध्यान लेकिन इसके पर है वो बड़ी वाली ओ भैया मछली वाओ रोस्टन यू लाइक इट ये तो बड़े मजे की उन्होंने निकाली है छोटी सी यू लाइक इट I saw it, no? Someone took it for their kid. उनके पास भी है ना छोटी छोटी तो उन्हें भी देख रहा है जो उनके पास भी है ये बाकी बच्चे वाली है हाँ ना फरक आप हो इसके लिए इतनी बहुत है वैसे इसकी स्टमक के लिए इतनी बहुत है स्टमक के लिए भी यहाँ पे फ्रीज करने के लिए इसको मज़ा आ रहा है वो जरा पकड़ा दे मुझे ये मैकडोनल्ड के पेज पर डाल दो वीडियो टैग कर दूंगा मैकडोनल्ड के साथ है ना मैं देंगे ना लाइक बोरा पकड़ा दे शायद है ना क्या भाभी दे दे आगे कर ठंडी ठंडी है क्या मेरे हाथ पे लग रही इतनी ठंडी है रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रेस्टोरेंट वो कह रहा है हाथ ही रखो ये भी ज़रा ले आओ ज़रा कुछ ना ले लो हाँ अब चाची तक खा लेगा हाँ ओह आपका मुंह देख वो पता वो मुझे निकालना चाह रहा है मुंह से बड़ी दिखा स्पून ले उसके लिए उसने आपको देखा बस से कि और खाएगा उसने बर्दाश्त कर लिया वरना वो आपके मुंह में हाथ डाल देगा और खाएगा कि बस से नहीं नहीं थोड़ा सा खिला दो वो देखो ना उसकी हालत क्या हो रही है वो अब आप पे भरोसा उठ गया मुझे लग रहा है बोरा मुंह चो काट दे मोरा भी नीचे गिर गया वो तो बस बस हाँ इसको सुना इसका फेवरेट सॉन्ग है वो अब उसकी आंखों में उंगलियां मारने लगे बस सुना सुना इसको ले लो नीचे में ले चल हम लोग आ रहे हैं रोस्टन चलो ये इसका टिश्यू ले लो। बाबा ये अभी इसको मुंह लगा दी दोबारा आएगा रोस्टन रोस्टन अपना हाथ धो के आ गया पकड़ मत दरअसल वो इतनी खा नहीं रहा इतना बाइट नहीं ले रहा जितनी उसकी मुंह से बाहर आ गई वो अंदर डाल रहा है बस रब इसका हाथ साफ इसको टिश्यू पकड़ा हाथ मुंह साफ करेगा रोस्टन वाइप योर फेस मुंह साफ कर लो वाइप योर फेस ये लो। उसने इसको कर दिया ऐसे नहीं करेगा खा ले पहले तो रोस्टन यू ओके यू लाइक इट